रास्ते में जाते वक्त एक आदमी से टकराने पर लड़का गुस्सा हो जाता है, जिस पर बेटी बोलते हुए अपने पापा की साइड लेती है। पापा झगड़ा खत्म कर वहाँ से जाने लगते हैं। तभी वह देखते हैं कि लड़की उस लड़के के साथ नहीं जाना चाहती, लेकिन लड़का जबरदस्ती उसे अपने साथ ले जाने की कोशिश कर रहा होता है। पापा लड़के को रोक कर पूछते हैं तो वह गुस्से में कहता है, तुम अपने काम से मतलब रखो। तभी नशे की हालत से थोड़ा होश में आती लड़की बताती है कि यह लड़का काफी देर से उसे जबरदस्ती कहीं ले जाने की कोशिश कर रहा है। गड़बड़ समझते ही बेटी तुरंत पुलिस को कॉल कर देती है। पुलिस का नाम सुनते ही लड़की का अपहरण करने वाला लड़का वहाँ से भाग जाता है। अपनी जान बचने पर लड़की सिर झुकाकर बाप बेटी का धन्यवाद करती है।